चलतु गोटे छोटिया उदाहरण सब बुझा धरतु आपण गाँव में रास्ता टंका आसला किंतु काम है ना आपण लेबर कार्ड पर आवेदन करिसेंती किंतु स्टाटस ए पर्यंत अपडेट हो नहीं बा स्टाटस किछि भी नहीं आपण कोनोसी से कोनोसी आपण इम्प्रूवमेंट देखि पारु ना तेणु आपण चारिआडे घूरी बुलुचंती किंतु आपणकर समाधान हो नहीं बा कहीं भी आपणकर आपन को क्लियर आंसर दौना इन दैट केस आपण कौन करेंगे डिटेल रे जानिबा देखंतु जदि सरकारी व्यवस्था रे एमिति समस्या देखादेला ताहले आरटीआई बा सूचना अधिकार आपण सबुठारु बड़ अस्त्र एथिपाई आपण को कौनसी बड़ ऑफिसर पाखक जीवा दरकार नहीं बरं निम्नलिखित पदक्षेप आपण ग्रहण करें ग्रहण करने दरकार क्या आरटीआई पठेबे टार्गेट ऑफिशियल्स आपंकर किए रहिबो प्रति सरकारी ऑफिस रे मन रखु ध्यान दी शुणु आप आरटीआई विषय में कौन डाउट रहिबो नाही प्रति सरकारी ऑफिस रे जड़े पीआईओ बा पब्लिक इनफॉरमेशन ऑफिसर बा लोक सूचना अधिकारी थांते आपणकर समस्या अनुसार आपण पर्टिकुलर डिपार्टमेंट रो पीआईओ को आपण चिठी पठाई परिबे बा सेठी ऑनलाइन आवेदन करि परिबे